philosophy at home. Yes, today we are going to learn something new in social. Already in earlier class, you might have gone through the you have learned what is a calendar. Actually, what is a calendar, children? Can you tell me? Yes. Calendar is a calendar is gives us the detail when, what day and date is there. If you're having something special on any particular day, it shows that also. So today you are going to learn about the timelines and the calendars. You might have seen this. There is a box given with some years mentioned in the numbers. Yes. So you all know that timeline is a line of date arranged in. Yes. So here some time dates are there, that year are there, that you have to arrange in the columns given. Okay, that shows the years that start from 20 are in the 21st century. For an example, the year 2016 is in the 21st century. Yes, the years which started in 20 is called the 21st century according to the Georgian calendar. Now let's see what are the Georgian calendar, children. Georgian calendar 19th, 20th and 20th and 21st centuries are the part of Georgian calendar. It is originally from Europe. This calendar belongs from the Europe. For the people here, the birth of Jesus Christ was the most important event in the history. Why it is called? Because children, वहाँ के लोगों के लिए जीसस क्राइस्ट का बर्थडे बहुत इंपॉर्टेंट है. तो वो जिस ईयर से उनका बर्थ हुआ है, तब से इन्होंने ये कैलेंडर को मानना स्टार्ट किया है. एंड वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन द हिस्ट्री. सो द नंबरिंग ऑफ द ईयर्स इन द कैलेंडर स्टार्ट्स फ्रॉम द टाइम ऑफ द क्राइस्ट बर्थ. दैट्स व्हाई जस्ट नाउ आई टोल्ड यू ना, इसीलिए जो नंबर स्टार्ट हुए हैं इन्हीं के बर्थडे से कैलेंडर में स्टार्ट हुए हैं. नाउ पुट योर फिंगर ऑन द ईयर ऑन दिस टाइमलाइन एंड जंप फॉरवर्ड अंटिल यू कम टू ईयर 2000. से द ईयर्स अलाउड एज यू जंप. नाउ ऑल ऑफ यू चिल्ड्रन प्लीज रीड अलोंग विद मी. Yes, let's start here. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000. So children, every 100 years, every yes, it is jumping for 100 years. Okay, children. Now, the numbering, just now we have learned the numbering the years in the Georgian calendar. This we have. So after the birth of Jesus Christ, what happened? Write the numbers with the letter CE, that is common era, such as 2000 CE or 1857 CE. CE stands for common era. So this is the period after the birth of Jesus Christ. Common era वो period है children, जब Jesus Christ का birthday हो चुका था. This timeline shows you how the time after the birth of Christ. See, birth of Christ, the red mark, are you able to see? That is 1. Before then, 1000 CE, that means 1000 years, common era. And this is now, we are here. So some things that happen in CE period. Now let us see what are
द पीरियड, सम कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट थिंग्स हुए हैं हमारी लाइफ में इस एरा में, वो देखते हैं। शायद मे बी वी वर बॉर्न और वी वर नॉट, हम शायद बॉर्न हुए हों या नहीं हो, बट टाइमलाइन हमें हर चीज बता देता है। लाइक महात्मा गांधी वॉज बॉर्न इन 1869 कॉमन एरा, इंडिया बिकेम इंडिपेंडेंस इन 1947 कॉमन एरा। आई डोंट नो वेन यू वर बॉर्न, यू प्लीज मेंशन योर डेट ऑफ ईयर। ओके चिल्ड्रन, यहाँ पर आपको ईयर अपना लगाना है। नाउ बिफोर द बर्थ ऑफ क्राइस्ट, नाउ लेट अस सी क्राइस्ट की बर्थडे से पहले क्या था। हिस्ट्री गोज बैक इवन बिफोर द बर्थ ऑफ क्राइस्ट टू नंबर द ईयर्स बिफोर हिज क्राइस्ट बर्थ। द ईयर्स आर काउंटेड बैकवर्ड फ्रॉम द ईयर। यस चिल्ड्रन, हिस्ट्री जो है वो पीछे से आई है, कब से, जब से जीसस क्राइस्ट बॉर्न नहीं हुए उससे पहले से भी आए, तो दैट वॉज काउंटेड इन बैकवर्ड, वो बैकवर्ड में काउंट हुई है। द डॉटेड एरोज, नाउ हियर लेट सी बिफोर द डॉटेड एरोज इन टाइमलाइन शो द डायरेक्शन इन विच नंबर लाइन वी द ईयर्स आफ्टर द बर्थ ऑफ क्राइस्ट एंड बिफोर हिज क्राइस्ट। नाउ लेट सी बिफोर क्राइस्ट बर्थडे द ईयर्स आर काउंटेड बैकवर्ड्स। यस, जब क्राइस्ट का बर्थडे नहीं हुआ था उससे हम यहाँ पर बैकवर्ड में काउंटिंग करेंगे। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल, हियर स्टार्ट फ्रॉम हियर फ्रॉम द सेंटर, यस 100, 200, 300 एंड 400। सो लाइक हियर आफ्टर क्राइस्ट बर्थडे द ईयर्स आर काउंटेड फॉरवर्ड, जैसे 100, 200, 300 एंड 400। सो बिफोर दैट, बिफोर सीई यानी बिफोर क्राइस्ट बर्थडे इज दैट, दैट्स वाई बी सीई, दैट मीन्स बिफोर द कॉमन एरा। ओके, बी सीई दैट मीन्स बिफोर बिफोर कॉमन एरा, सीई कॉमन एरा। सो नाउ लेट सी 100, 200, 300, 400 एंड 500, हियर देन 6, 500, 400। नाउ गिवन इट वॉज गिवन वॉट जस्ट नाउ आई हैव काउंटेड that it was given. Next, now children, what is CE? CE is common era and BCE is before common era. So BC 500 before common era comes before 100 common before common era. But in CE years, 500 common era comes after 100 common era. क्राइस्ट का बर्थडे नहीं होने से पहले 500 BCE पहले आएगा एंड 100 BCE बाद में आएगा, लेकिन क्राइस्ट के बर्थडे के बाद चिल्ड्रन 100 CE कॉमन एरा पहले आएगा, देन 500 CE बाद में आएगा। तो दिस इज ऑल अबाउट द जॉर्जियन कैलेंडर विच इज यूज ऑल ओवर द वर्ल्ड। ये सारे वर्ल्ड में यही कैलेंडर यूज होता है। आज हमारी भी जो डेट है, हमारा ईयर है, हम जॉर्जियन कैलेंडर से ही यूज करते हैं। तो जॉर्जियन कैलेंडर इज नेम आफ्टर पोप ग्रेगोरी द 30th हु फाइनलाइज इट्स ओवर 400 इयर्स एगो। ये किसके आने से हम ग्रेगोरियन कैलेंडर हम वो कर रहे हैं चिल्ड्रन, पोप ग्रेगोरी की वजह से। ओके, जो 400 इयर्स पहले इन्होंने फाइनल किया था। नाउ व्हाट इज साका कैलेंडर, आफ्टर इंडिपेंडेंस इट वाज डिवाइडेड दैट द साका कैलेंडर वुड बी इंडियाज नेशनल कैलेंडर। साका कैलेंडर वो कैलेंडर है चिल्ड्रन जो हमारे इंडिपेंडेंस के बाद ये डिसाइड किया गया कि हम इंडियन नेशनल कैलेंडर को फॉलो करेंगे। देयर आर द सिमिलर सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंस क्या है इन दोनों कैलेंडर्स में, लेट्स सी। बोथ द ग्रेगोरियन एंड साका कैलेंडर्स आर बेस्ड ऑन द मूवमेंट ऑफ द अर्थ, ये अर्थ की मूवमेंट पे ही बेस्ड करा हुआ है चिल्ड्रन। दे बोथ हैव 365 डेज, दोनों में 65 डेज है, 360 डेज जैसे कि लीप ईयर में होते हैं। And you all, what is leap year? You are going to learn in next chapter, children. Both have 12 months. Un dono mein 12 months hai. January is the first, whereas Chaitra is the first month in the Saka calendar. The starting point of the Georgian calendar year is 1, but in the Saka it is 78 CE. The date in the Saka calendar is always 78 years less than the date of Georgian calendar. याद रखिए साका कैलेंडर में जो ईयर स्टार्ट है वो इन ग्रेगोरियन कैलेंडर से और साका कैलेंडर में 78 इयर्स का डिफरेंस है। ओके चिल्ड्रन, नाउ फॉर एन एग्जांपल, अभी ग्रेगोरियन कैलेंडर में 2020 है, तो आप इसमें से 78 माइनस करेंगे तो आपको साका कैलेंडर का
ईयर पता चल जाएगा. सो कैलेंडर्स आर नीडेड सो दैट द पीपल कुड प्लान एक्टिविटीज, फार्मिंग और फेस्टिवल. हम सब अपने कैलेंडर के यूज के हिसाब करते हैं. इवन आवर बर्थडे ऑल्सो वी सेलिब्रेटेड विद द हेल्प ऑफ द कैलेंडर ओनली. सो चिल्ड्रन, दिस वॉज द लेसन टाइमिंग कैलेंडर्स. होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड वेरी वेल. आई एम गोइंग टू शेयर ऑल द ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव ऑफ दिस लेसन इन द पीडीएफ इन द व्हाट्सएप ग्रुप. ओके चिल्ड्रेन, नेक्स्ट आई विल कम विद अ न्यू चैप्टर, न्यू एक्सरसाइजेस एंड एवरीथिंग. ऑल द बेस्ट. होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. वंस अगेन आई एम एक्सप्लेनिंग द फुल फॉर्म ऑफ CEBC. BC दैट मीन्स BCE बिफोर कॉमन एरा, बिफोर द कॉमन एरा. CE क्राइस्ट एरा. ग्रेगोरियन कैलेंडर, GREGORIAN ग्रेगोरियन कैलेंडर, साका कैलेंडर. सो दिस ऑल वी हैव लर्न इन द चैप्टर टाइमलाइंस एंड द कैलेंडर. बाय बाय, टेक केयर.